पटेल साहब को रोज भ्रष्टाचारी कहा जाता था। फर्क सिर्फ इतना है कि प्रफुल्ल पटेल साहब इनके सामने दब गए, झुक गए और वॉशिंग मशीन में घुस गया। पकड़ने के बजाय उनके साथ मिर्ची का व्यापार कर रहे हैं। व्यापार, कभी मिर्ची का व्यापार, कभी मिर्ची से व्यापार। ये प्रधानमंत्री जी बता रहे हैं कि ये इकबाल मिर्ची के साथ इनका व्यापार भी चलता था। ये प्रफुल्ल पटेल जी के बारे में बोल रहे थे। अभी अंदर धुल रहे हैं, धुल के बिल्कुल साफ सुथरे होके नारंगी रंग की टी शर्ट के अंदर बाहर निकलेंगे। आ जाओ। ये देखिए बिल्कुल साफ सुथरे होके निकले। एक बार वेट कर दो। वेरी गुड, थैंक यू।